दोस्तों, अचानक एक लड़की का शरीर धीरे धीरे मोटा होने लगता है। उसके हाथ की अंगूठी भी उसकी उंगलियों से निकल कर गिर जाती है। यह सब देखकर सभी लोग हैरान रह जाते हैं और आपस में चुपचाप बातें करने लगते हैं। इसी बीच एक लड़का गुस्से में चिल्लाते हुए आता है और दूसरे लड़के को जोर से मार देता है। वह लड़का माफी मांगने लगता है, लेकिन गुस्से में वह उसे एक जोरदार लात मार देता है और धमकी देकर भगा देता है। फिर एक और लड़का धीरे धीरे लड़की से बात करने लगता है। वह चालाकी से लड़की को अपनी बातों के जाल में फंसा लेता है और उसकी सारी बातें उगलवा लेता है। जब बाकी लोग लड़की की सच्चाई सुनते हैं तो सब हैरान रह जाते हैं। सब लोग लड़की का मजाक उड़ाने लगते हैं। तभी उसका बॉयफ्रेंड पूछता है, लेकिन लड़की सच नहीं बताती है। लेकिन उसके माता पिता लड़के को फुसला देते हैं। क्या है लड़की के साथ हुआ ये रहस्यमयी बदलाव, जानिए आगे। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट।